उर्दू टीचर के मज्जा सामीन अस्सलाम वालेकुम उर्दू इंतहाई ज़बान है जो तहजीब और की अलामत है उर्दू में इस कदर महजब और शाइस्ता अल्फाज हैं जिनको इस्तेमाल करने से अपनी बातचीत में भरपूर निखार पैदा की जा सकती है उर्दू की शरीन जबानी के हवाले से एक शायर यूं रकम तराज हैं सलीके से हवाओं में जो खुशबू बोल सकते हैं अभी कुछ लोग बाकी हैं जो उर्दू बोल सकते हैं उर्दू के मशहूर शायर गुलजार की एक नज़्म कुछ यूं है ये कैसा इश्क है उर्दू जबां का मजा घुलता है लफ्जों का जबां पर कि जैसे पान में महंगा कमाम घुलता है ये कैसा इश्क है उर्दू जबान का नशा आता है उर्दू बोलने में ग्लोरी की तरह है मुँह लगी सब असिलाहे लुत्फ देती है हलक छूती है उर्दू तो हलक से जैसे मे का घूंट उतरता है बड़ी रेस्टोक्रेसी है ज़बान में फकीरी में नवाबी का मजा देती है उर्दू अगरचे मानी कम होते हैं उर्दू में अल्फाज की अफरात होती है मगर फिर भी बुलंद आवाज पढ़ी है, तो बहुत ही मोतबिल लगती हैं बातें कहीं कुछ दूर से कानों में पड़ती है अगर उर्दू तो लगता है कि दिन चारों के हैं खिड़की खुली है धूप अंदर आ रही है अजब है ये जबान उर्दू कभी कहीं सफर करते अगर कोई मुसाफिर शेर पढ़ दे मीर गालिब का वो चाहे नबी हो यही लगता है वो मेरे वतन का है बड़ी शाइस्ता लहजे में किसी से उर्दू सुनकर क्या नहीं लगता कि एक तहजीब की आवाज़ है उर्दू उर्दू के हवाले से चंद अशार के बाद उर्दू के ऐसे अल्फाज की बात करते हैं जिनके जरिए हम अपनी बोलचाल चाल और शख्सियत में निखार पैदा कर सकते हैं मिसाल के तौर पर खा लो पी लो और सुन लो की जगह खा लीजिए पी लीजिए और सुन लीजिए कहना ज्यादा मुनासिब है मेरा फैसला है कि जगह मेरी राय यह है मैं ये कह रहा था कि बजाय मैं ये अर्ज कर रहा था मुझे तुमसे काम है की जगह मुझे आपसे कुछ काम है या आपको थोड़ी सी जहमत देनी थी अंधे की बजाय नबीना कहना बूढ़े की बजाय बुजुर्ग कहना फलान मर गया की जगह फ़लां का इंतक़ाल हो गया क्यों आए हो कि बजाए कैसे तशरीफ लाए मुसीबत में पड़ गया कि बजाए आजमाइश में आ गया आप गलत कह रहे हैं कि बजाए मेरी नाकिस राय यह है कि बात इस तरह है आप मेरी बात नहीं समझे शायद मैं अपनी बात समझा नहीं पाया ऐसे ही अल्फाज के इस्तेमाल से आप न सिर्फ अपनी गुफ्तगु बेहतर से बेहतर कर सकते हैं बल्कि दूसरों की नजरों में आप तहजीब याफ्ता और शाइस्ता शख्सियत बनेंगे वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज